दोस्तों, ये आदमी गुस्से से महिला को शीशे की कांच से मारने वाला होता है। तभी महिला की बेटी कार से आती है और सभी लोग साइड होने लगते हैं। महिला की बेटी कार से निकलती है और देखती है, अरे यह तो मेरी कंपनी में काम करता है। तभी वह जाकर आदमी के हाथ से शीशे की कांच को गिरा देती है और अपनी माँ को उठाती है। वह अपनी माँ से पूछती है, माँ आप ठीक हो ना? तभी देखती है कि माँ के हाथ पर चोट लगी है। माँ कहती है, मैं ठीक हूँ। इतना सुनते ही बेटी गुस्से से आदमी को मार देती है और कहती है, मेरी माँ को मारा है तुमने। वह दोबारा आदमी को मार देती है। फिर गुस्से में बेटी आदमी को रिजाइन लेटर थमा देती है और कहती है, मेरी कंपनी में काम करने मत आना। आदमी चुपचाप देखने लगता है। फिर वह महिला लड़की की माँ के पास जाकर कहता है, मुझे माफ कर दो। महिला जाने लगती है तो आदमी उसे रोक लेता है और उसके पैरों में गिरकर माफी मांगने लगता है। आदमी कहता है, अब ऐसी गलती नहीं होगी। तभी उसकी पत्नी उसे उठाती है और गुस्से से रिजाइन लेटर महिला की तरफ फेंक देती है। यह सब देखकर लोग वीडियो को लाइक कर देते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर देते हैं।